एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई एम शिल्पा एंड मैं अपने चैनल पे बात करती हूँ अबाउट पेरेंटिंग, लाइफस्टाइल, वेलनेस, ग्रूमिंग एंड मच मोर। इन शॉर्ट, आई टॉक अबाउट ईच एंड एवरी एस्पेक्ट ऑफ अ मदर्स लाइफ। एक मदर की लाइफ से जुड़ी हुई हर एक पहलू पे मैं बात करती हूँ। तो अगर आप एक मदर हो या फिर आप एक पेरेंट हो, देन टू वॉच माई चैनल। हर रोज़ कोविड-19 के केसेस बढ़ रहे हैं, तो आप सब अपना ध्यान रखें, मास्क पहने, काढ़ा पिए, गर्म पानी पिए और घर पे रहें और सेफ़ रहें। आजकल हर चीज़ें ऑनलाइन अवेलेबल है, तो आप ऑनलाइन ही ऑर्डर करें, बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है। घर पे रहें और सेफ़ रहें। सो अब हम अपनी टॉपिक पे आते हैं। अगर आपके बच्चों को सर्दी है, ज़ुकाम है, तो उसे इनिशियल फेज़ में ही ठीक करने की कोशिश करें, उसे आगे बढ़ने ना दें। और अगर कोल्ड कफ के साथ उन्हें फ़ीवर है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम है या फिर कंजेशन ज़्यादा है, तो प्लीज़ कंसल्ट डॉक्टर। और आजकल आप ऑनलाइन कंसल्ट भी कर सकते हो डॉक्टर के साथ। और एक बात मैं बोलना चाहूँगी कि मैं वही सारी टिप्स आप सबके साथ शेयर करती हूँ जो ट्राइड एंड टेस्टेड हैं, जो मैंने खुद पे अपनी बेटी के ऊपर ट्राई की हुई है। तो मैं ऐसी कोई भी चीज़ आपके साथ शेयर नहीं करूँगी जो मैंने घर पे ट्राई ना की हुई हो। वीडियो को एंड तक देखें सारी टिप्स और ट्रिक्स जानने के लिए। और हाँ, अगर आपके आसपास कोई छोटा बेबी है तो उनके पेरेंट्स को, उनकी फैमिलीज़ को ये वीडियो आप शेयर कर सकते हो ताकि वो भी इस वीडियो से बेनिफिट ले पाए। सो द फर्स्ट टिप इज़ मसाज विथ मस्टर्ड ऑयल। आधे से ज़्यादा कोल्ड और कफ की शिकायत तो मस्टर्ड ऑयल से ही ठीक हो जाती है। सो आपको करना क्या है, आप लगभग आधी कटोरी आपको मस्टर्ड ऑयल लेनी है, उसे गर्म करनी है और उस पर 5 से 6 कलियाँ लहसुन की आपको पकानी है। और लहसुन को तब तक पकाए जब तक वो लाइट ब्राउन ना हो जाए, आपको बिल्कुल उसको जलाना नहीं है। उसके बाद आप उस पर 1 चम्मच अजवाइन की डालें और उसे भी पकने दें। उसके बाद आप फ्लेम ऑफ करके उसे छन्नी में स्ट्रेन कर दें और उसे आप स्टोर भी कर सकते हो। जब आपको बच्चे को लगानी है तब ल्यूकवार्म करें उस मस्टर्ड ऑयल को और बच्चे को मसाज करें। और हाँ, ये मसाज आपको रात को सोने के पहले ही करनी है, क्योंकि इस ऑयल को लगाने के बाद आपको बच्चे को बिल्कुल भी हवा नहीं लगने देनी है। जब आप मसाज कर लें, उन्हें अच्छे से गर्म कपड़े पहना दें और फिर सुला दें। अगर आपका बच्चा 1 साल के ऊपर का है तो वो पकी हुई लहसुन की कलियाँ भी आप उन्हें खिला सकते हो, ये अंदर से भी उन्हें गर्माहट देंगी। सो द सेकेंड टिप इज़ जायफल, या जिसको हम नटमेग भी बोलते हैं। कोल्ड और कफ दूर करने के लिए जायफल बेस्ट इंग्रेडिएंट है। तो जायफल आपको किसी भी ग्रॉसरी शॉप पे मिल सकती है या फिर आप ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हो। तो मैं आपको बताती हूँ कि इसे यूज़ कैसे करना है। जायफल लेकर के आप सिलवट्टे पे या किसी पत्थर पे लेकर के उसे मस्टर्ड ऑयल के साथ आपको घिस करके स्टोर कर लेनी है। और जब भी आपको बच्चे को मसाज देनी है, आप उस टाइम पे मस्टर्ड ऑयल के साथ उस पेस्ट को मिक्स कर लो और बच्चे को आप मसाज दो। जनरली जायफल वाला तेल हम रात में सोने के पहले ही लगाते हैं। सेम जैसे मैंने बताया लहसुन वाली तेल, वैसे ही जायफल वाली तेल को भी लगाने के बाद बच्चों को हवा नहीं लगने देनी है आपको बिल्कुल भी। आप उन्हें चेस्ट एरिया में लगाए, बैक पे लगाए, उनकी उंगलियों पे लगाए, उनके टोज़ पे, उनके फीट पे आप ये तेल लगा सकते हो। अगर आपका बेबी 6 मंथ के ऊपर है तो आप उसे जायफल की घुटी भी दे सकते हो। तो अगर आप अपने बेबी को ब्रेस्ट मिल्क देते हो तो आप 1 स्पून मिल्क ले लें और उस पर जैसे हम कुमकुम लगाते हैं, बस उस साइज़ की आपको पेस्ट बनानी है जायफल की और उसे मिल्क के साथ मिक्स करके बच्चे को पिलाना है। और दिन में बस एक ही बार आप ये घुटी पिलाएं। अगर आपका बेबी ब्रेस्ट मिल्क पे डिपेंडेंट नहीं है तो आप उसे हॉट वाटर के साथ जायफल की घुटी बना करके भी दे सकते हो। और उन्हें भी उतनी ही क्वांटिटी देनी है जितने हम छोटे बच्चों को देते हैं, और वो भी दिन में 1 बार। सो द थर्ड पॉइंट इज़ स्टीम। अगर आपके पास एक स्टीमर है तो आप उसे अपने वॉशरूम में ऑन करके थोड़ी देर के लिए छोड़ दें और वॉशरूम में जितने भी विंडो और डोर है उसे बंद कर दें ताकि अंदर अच्छे से स्टीम इकट्ठी हो जाए। कम से कम आधे घंटे के लिए अपने बच्चे को वॉशरूम के अंदर बिठा के रखें। अगर बच्चा नहीं बैठ सकता उतनी देर तो गिव देम सम नाइस रबर की टॉय और एनी टॉय जो उन्हें पसंद हो। तो स्टीम देने से क्या होता है कि म्यूकस और कफ जो है वो मेल्ट होती है। आप बच्चे की नोज़ के थ्रू भी इसे क्लीन कर सकते हो। अगर आपके पास स्टीमर नहीं है तो आप हॉट वाटर शावर चला दो या फिर टैप से आप हॉट वाटर आने दो। इससे भी आप थोड़ी देर में देखोगे कि बाथरूम में काफ़ी अच्छे से स्टीम भर चुकी है और इस तरह से भी आप बच्चे को स्टीम दे सकते हो। सो द फोर्थ पॉइंट इज़ वार्म क्लोथ हीटिंग। इसके लिए आप आयरन या फिर रूम हीटर का यूज़ कर सकते हो, बट मेक श्योर कि इन दोनों इलेक्ट्रिक आइटम्स को आप बच्चों से दूर रखो।
और आपको करना क्या है, आपको एक मोटा कपड़ा लेना है और उसे गर्म करके बच्चे की चेस्ट, बच्चे की बैक, कानों के पास, गले में और उनके तलवों में आपको सेक लगानी है। इससे उन्हें गर्माहट मिलेगी और कोल्ड भी जल्दी से ठीक हो जाएगी। सो द 5th पॉइंट इज़ स्पॉन्ज बाथ। अगर बच्चे को ज़्यादा कोल्ड है या फीवर आ रही है तो उन्हें आप नहलाना अवॉइड ही करें। तो आप क्या कर सकते हो, गर्म पानी में एक मोटी टॉवल या मोटे कपड़े को डिप करके उन्हें अच्छे से आप उनकी बॉडी को आप पोंछ सकते हो और उस पानी में आप 1-2 बूंदे डेटॉल की भी मिला दें, जिससे जर्म्स और बैक्टीरिया भी क्लीन हो जाएंगे। सो द 6th पॉइंट इज़ सलाइन ड्रॉप। कोल्ड की वजह से बच्चों के नोज़ ब्लॉक हो जाते हैं, तो आप कोई भी सलाइन ड्रॉप या नेज़ल ड्रॉप यूज़ कर सकते हो। आई यूज़ nasoclear फॉर माई डॉटर। बस आपको एक ड्रॉप ही यूज़ करनी है। फीड लेने वाले बच्चे नोज़ ब्लॉक होने की वजह से अच्छे से मिल्क नहीं पी पाते, तो आपको क्या करना है, फीड कराने के पहले उन्हें नेज़ल ड्रॉप्स उनके नोज़ पे डालनी है एंड वेट फॉर 10 to 15 मिनट्स, उसके बाद आप फीड कराओ। सो द 7th पॉइंट इज़ ब्रेस्ट मिल्क। इस टाइम पे आप अपने बच्चों को ब्रेस्ट मिल्क पिलाना ना छोड़ें, बिकॉज इट हैज़ एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़। और हाँ मॉमीज़, आप भी अपने खाने पीने पे अच्छे से ध्यान दें, क्योंकि कई बार हमारी गलतियों की वजह से बच्चों को कोल्ड और कफ़ हो जाती है। तो आपको क्या करना है, अगर आपके बच्चे को कोल्ड कफ़ हो रखी है तो आपको अजवाइन का पानी पीना है, वो भी ल्यूकवार्म। रात में सोने के पहले आप गर्म दूध में थोड़ी सी हल्दी और 1 चम्मच सॉल्ट का पाउडर मिक्स करके भी पिए। आप देखोगे कि विदिन 1 or 2 डे आपके बच्चे की हेल्थ पे कैसे सुधार आपको देखने को मिलता है। सो मॉमीज़ प्लीज़ ट्राई दिस। सो द 8th पॉइंट इज़ वार्म लिक्विड्स। अब बच्चे को गर्म पानी पीने के लिए दे, गर्म दूध उन्हें पिलाएं। गिव देम सूप्स लाइक टोमेटो गार्लिक सूप। अगर आप नॉनवेज प्रेफर करते हो तो गिव देम चिकन सूप। ये उनकी बॉडी को गर्म रखेगा और फटाफट से कोल्ड चली जाएगी। अगर आपका बच्चा 1 साल के ऊपर का हो तो उन्हें रात में सोने के पहले गर्म दूध में थोड़ी सी हल्दी मिक्स करके भी पिलाएं आप। सो द 9th पॉइंट इज़ कीप देयर बॉडी एलिवेटेड। बच्चों के सिर को और अपर बॉडी को आप थोड़ा ऊंचा रखने की कोशिश करें। गिव देम नाइस सॉफ्ट पिलो टू स्लीप। फ्लैट सोने की वजह से उनके नोज़ ब्लॉक होने की ज़्यादा चांसेस होती है, तो कीप देयर बॉडी एलिवेटेड। सो द नेक्स्ट पॉइंट इज़ कीप देम वार्म। आप अपने बच्चों को फुल स्लीव के टी-शर्ट्स पहनाएं, फुल लेंथ के पजामे पहनाएं, उन्हें सॉक्स भी पहनाएं। अगर ठंड ज़्यादा है आपकी सिटी में तो आप एक पतली जैकेट का भी यूज़ कर सकते हो। सो द लास्ट पॉइंट इज़ पुरानी घी। पुरानी घी जो है एक मेडिसिन की तरह काम करती है। घी जो है कम से कम 1 साल पुरानी होनी चाहिए। लोग तो 50 साल पुरानी घी भी अपने घर पे रखते हैं। आई टेल यू कि इसे यूज़ कैसे करनी है। आप इस पुरानी घी को गलती से भी खाने में यूज़ ना करें। ये घी खाने के लिए नहीं होती, इसे हम एज ए मेडिसिन यूज़ करते हैं। तो इसे आपको ल्यूकवार्म करना है और बच्चे के चेस्ट एरिया में और बैक एरिया में लगानी है। आपको उनके हाथों में और फीट पे बिल्कुल भी ये घी नहीं यूज़ करनी। और जब आप अपने बच्चों को मसाज दे देते हो इस पुरानी घी से, तो उसके बाद आपको अच्छे से हैंड वॉश करनी है, बिकॉज मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ, ये घी आपके मुंह में बिल्कुल नहीं जानी चाहिए। सो दीज टिप्स आई हैव यूज्ड फॉर माई डॉटर एंड स्टिल यूजिंग इट। सो ये सारी टिप्स मुझे अपनी मम्मी से पास ऑन हुई है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई हो, आपके लिए यूज़फुल हो। इफ़ यू लाइक द वीडियो देन डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। एंड हाँ, बेल आइकन पे प्रेस करना ना भूलें, ताकि आप आगे आने वाली वीडियो को बिना मिस किए देखते रहें। इफ़ यू हैव एनी क्वेरी देन डू कमेंट ऑन द कमेंट सेक्शन बिलो। Thanks for watching my videos. Stay home, stay happy, stay safe. See you on the next video. Till then, take care. Bye bye. Thank you.